अरे सुनो, रोज रोज मुझे यूज करोगे तो बाल सूखेंगे नहीं, जल जाएंगे। मेरी गर्म हवा स्कैल्प को कमजोर कर देती है। धीरे धीरे सुलझाना ही असली केयर है। जल्दी में खींचोगे तो बाल टूटेंगे। मैं धैर्य से चलता हूँ, तभी बाल मजबूत रहते हैं। मैं सफाई करता हूँ, पर रोज रोज नहीं। ज्यादा इस्तेमाल से नेचुरल ऑयल खत्म हो जाता है। बैलेंस रखोगे तो बाल खुश रहेंगे। सब कुछ दिखता है मुझे। ओवरहीट से बाल बेजान हो रहे हैं। थोड़ा नेचुरल रहने दो, तभी असली चमक दिखेगी। सुनो, ये सही कह रहे हैं। मैं जड़ों को ताकत देता हूँ। हीट से जो नुकसान होता है उसे मैं भरता हूँ। नियमित लगाओ, बाल खुद बोलेंगे शुक्रिया।